एक समय की बात है। एक छोटे से गांव में एक चिड़िया रहती थी। वह चिड़िया बहुत ही सुंदर और आकर्षक थी। उसकी माँ बहुत ही बीमार थी और वह अपनी माँ की सेवा करने के लिए हमेशा तैयार रहती थी। एक दिन जब चिड़िया अपनी माँ की सेवा कर रही थी, तो उसने एक कौवा को देखा। कौवा बहुत ही बड़ा और शक्तिशाली था। कौवा ने चिड़िया से कहा, मैं तुम्हारी माँ को ठीक कर सकता हूँ, लेकिन तुम्हें मुझे एक उपहार देना होगा। चिड़िया ने कौवा की बात सुनी और उसने कहा, मैं आपको कोई भी उपहार देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन कृपया मेरी माँ को ठीक कर दीजिए। कौवा ने चिड़िया की बात सुनी और उसने कहा, मैं तुम्हारी माँ को ठीक कर दूंगा,